तो हेलो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सुदामा पावर टूल्स में। आज हमारे पास है 220 का रोटरी हैमर। दोस्तों ये पहले ही खुल के पड़ा हुआ है, कस्टमर ने खोल के लाया था मशीन। तो इसमें दोस्तों हमें आर्मेचर चेंज करना है। ये आप आर्मेचर का हालत देख सकते हैं। आर्मेचर का कम्यूटेटर बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है। तो चलिए इसका आर्मेचर चेंज करते हैं और इसे सही करते हैं। ये हमारे पास आ गया है ऑटो पावर का आर्मेचर दोस्तों। दोनों साइड का बैरिंग खोल के दोस्तों हम लोग नए आर्मेचर में लगाएंगे। आर्मेचर में बैरिंग हमने लगा लिया है दोस्तों। अब चलिए इसे फिट करते हैं। ये थोड़ा सा लाइट दिक्कत कर रहा है, तो चलिए इसे अब फिट करते हैं। 600 वाट का बैरिंग दोस्तों। तो चलिए इसे फिट करते हैं। हम लोग जेल ग्रीस का यूज करेंगे।
ज़्यादा ग्रीस भी नहीं डालना है दोस्तों, लिमिट में डालना है, तो बाद में वो क्या करेगा, बाहर से निकलने लगेगा दोस्तों। चलिए सेट करते हैं। चारों नट को हम लोग अच्छे से, स्क्रू को अच्छे से टाइट कर लेंगे दोस्तों। तो चलिए इसका नोब लगाते हैं।
ये थोड़ा सा फंस गया था दोस्तों, इसलिए इसे ठीक कर दिए हैं। तो चलिए इसे कार्बन लगा के अब चेक करेंगे। आ रहे हो क्या? कार्बन भी दोस्तों हम लोग का लग चुका है। मशीन को चेक करके देखते हैं।